ये हमारा लाइटमैन टॉकिंग वीडियो कर रहे हैं हम। लाइटमैन नहीं लाइटमैन। अजीब अजीब तरीके से सोने की तरीके। यो कोई बुलाया तुमको? रियो जाओ देख, क्या कोई बुला रहा है बाहर? नहीं जाना बाहर। हाय, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। और हाँ, कल तो रात को तो हमने कुछ ब्लॉग बनाया ही नहीं, क्योंकि शाम को जब अकीता के पैरों पे वो हनी बी लग गया था, मुझे लगा उसको काटेगा। उसके बाद हमने कुछ किया ही नहीं, लेकिन बच गई अकीता, काटा नहीं। और वो हनी बी घर के अंदर पता नहीं कैसे आ गया और दरवाजे के कोने में था शायद, और उस टाइम वो दरवाजे के कोने में खेल रहा था। वो खुद हनी बी से खेल रहा था। वो तो शुक्र मनाओ काटा नहीं हनी बी ने उसको, बच गई वो, वरना काटती तो पता नहीं क्या होता। और हमें जो कल चिल्ला चिल्ला के बोला बोल रही थी ना, वो ना एक्चुअली बोला ना, जो येलो वाला बी नहीं होता उसको बोलते हैं मेरे लैंग्वेज में। और नॉर्मली जब मैं घर पे रहती हूँ, मैं अपनी लैंग्वेज में बात करती हूँ ना, और उस टाइम मैं डर गई थी तो चिल्लाने लगी थी मैं कल। इसलिए आप लोग सोच रहे होंगे मैं क्या बोल रही हूँ, क्या है। और वो कॉकबरोक लैंग्वेज है त्रिपुरा का। तो नॉर्मली मैं कुल तो लोगों के से भी वैसे तो कॉकबरोक में बात करती हूँ। उसे पता नहीं इनको कैसे समझ आता है। तो बस कॉकबरोक में थोड़ा बहुत कुछ आता है, जैसे बैठने को आचुक दी, उसको अच्छे से समझ आता है ना कुल। तो मैंने ऐसे बिठा के रखा, तो तुम ऐसे करके सर ऊपर करके क्या सोचोगे, क्या सोच रहे हो तुम? देखना मैं उसका अभी मुंह खुलाऊंगा। कुछ आ फिर से करना। कुछ कितनी बार कर लिया बोलो तो तुमने? जितनी बार बोलोगे उतनी बार करोगे क्या? कुछ लास्ट करना है। कुछ थक गया मैं, थक गया, बोर हो गया तो। और नहीं करना तुमको। करने का ट्राई कर रहे हो। कुछ ये इसको भी आ गया, सबको करके सुन के मुझे नींद आ गई, मैं सो जाऊं। ये हमारा लाइटमैन टॉकिंग वीडियो कर रहे हैं हम। लाइटमैन नहीं लाइटमैन। इन आ रहा है लाइटमैन को। और रियो नीचे भाग गया। लाइट गर्ल। हाँ, लाइट गर्ल, लाइट वुमेन। बोलो तो तुमको सुलाने का भी एक्टिंग करना पड़ता है हमें, वैसे तुम सोते रहते हो हैं। तुमको सुलाते सुलाते मुझे भी नींद आ गई। और अभी मैं कुलुतु को इवनिंग वॉक के लिए लेके आई हूँ। अभी कितना टाइम हो रहा है? 6:30 बजे। अभी कुलुतु नहीं, क्यों सूंघना है? बाबा आ जाओ। अरे बाबा गंदू लड़की, चलाओ। अरे क्या है वहां पे? पोतू करनी है? सीधे चलते नहीं, सीधे नहीं चल सकते। इसको पता नहीं, रास्ते पे ना जब भी चलती है सूंघना है। हर नहीं सूंघते ना बाबा ऐसे कुतु का। इसका गंदा हरकत है कि सूंघना है हर सारी चीजें। चल काम, इधर आओ। क्या बोलो तुम? मुझे घूर घूर के क्यों देखते हो तुम? एक बार मुझे देखते हो फिर चलते हो, एक बार मुझे देखते हो फिर चलते हो करके क्यों चलना? चलो, भाग के नहीं जाना, ठीक है? धीरे धीरे चलो। चलो कुल्लू तो हो गया, अब घर चलते। अब तो घर के रास्ते पे भी आ गए हम। अरे क्या हुआ? हम आ गए। नो, अरे बैठने के लिए बोला, बैठा ही नहीं। क्या हो गया तुमको? स्पीक गुड गर्ल। रियो तुमने बहुत खा लिया। तुमने बहुत खा तो लिया बाबा। हमारे टॉकिंग वीडियो शूट करते हुए तुमने बहुत खा लिया। खानी है? अच्छा, चातुराम को चाटना है। चाटना नहीं, अब खाना है। लो चातुराम। अरे चातुराम लो। आई चातुराम। क्या कर दिए लड़की? ओ काटना नहीं है बाबा इसको, ट्राइपॉड को काटते नहीं है। क्या देखने पे लगे हो? कौन चिल्ला रहा था इतना? बाहर देखने के लिए आ गए। इतने सारे दोगो एक साथ क्या हो गया?
बाडू भी आ गया यहाँ पे। इसको देखो, मैंने कहा था ना सुबह सुबह रियो का अजीब अजीब तरीके से सोने का तरीका, ये दूसरा तरीका है उसका सोने का। सो आज का ब्लॉग तो ये एंड करते हैं। और आज तो दिन भर रियो कभी ऐसे सोता है, कभी तेरा मेरा होके सोया। आज तो पूरा दिन है ना रियो, और अभी ऐसे सो रहे हो। डेली ब्लॉग में तो क्या दिखाए, हम ऐसे ही रहते हैं पूरा दिन। तो ये छोटा सा रहा इसलिए तो सोच तो रहे कि हम बाहर जाने का देखते हैं, है ना रियो।